बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से तेज़ ठंडी हवाएं, बारिशें, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त कलाकार, चकवाल, इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, एबटाबाद, हरीपुर, पटग्राम, बीशाम, दीर, चित्राल, सोवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाब, बालाकोट, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, बाग, रावलाकोट, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज। बाज़ मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मज़ीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से कलाकार, चकवाल, इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, हरीपुर, पटग्राम, बेशाम, दीर, चित्राल, सोवात, कालौम, मंदियान, बाबू सरटाव, बालाकोट, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, बाग, रावलाकोट, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी का इम्कान। नोट फरमा ले, शदीद सर्दी की नई लहर आज रात से मुल्क भर में दाखिल होगी और दर्ज हरारत में मज़ीद कमी आ सकती है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।